हो रहा है क्या? अब लगी दिखती है यार, मेरे को भी इतना ही परेशान करेगी फिर बाद में। कल को मान लो मेरे को डालनी पड़ेगी तो मैं परेशान हो जाऊंगा फिर तो। जब आप जैसे एक्सपर्टीज में परेशान हो रहे हैं, बार बार पकड़ रहा साला। अब बता रहे हैं सारी चीज़ें। टै नहीं कर रहे हो ना भैया? टै नहीं कर रहे हो विंडो? हाँ।